हिम्मत बोला कि मैं फास्ट हूँ, दिल बोला कि मैं सॉफ्ट हूँ, क्रश ने बोली हूँ जब से मैं कंफ्यूज हूँ, मैं इसको हाँ मानूं या ना मानूं, और मैं तुम्हें इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने वाला हूँ। इंसान का ब्रेन एक सेकंड में 1000 सिग्नल भेजता है, लेकिन जब तुम्हारी क्रश रिप्लाई में सिर्फ हूँ लिख के भेजती है ना, जब तुम्हारा ब्रेन सिर्फ यही ढूंढने में लगाता है कि ये सिग्नल हाँ का है या ना का है। साइंस कहता है कि जमाई तुम्हारी बॉडी का कूलिंग सिस्टम है, मतलब जब तुम्हारा ब्रेन ओवर हीट होता है जब तुम्हें जमाई आती है। लेकिन असली ओवर हीटिंग जब होती है जब क्लास में मैथ्स का पीरियड चल रहा हो, दिमाग की तो कतई ओवर हीटिंग से ब्लास्ट भी हो जाता है। अगर तुमने वीडियो नाटक देखे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर। Zero or Karna.